मेरा नाम है एसवी सत्यानायक। मैं एचडब्ल्यू कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट हेड रहा। अभी मैं दिल्ली में आके मेरे को 6 महीने से खांसी का बहुत सी बीमारी हो रही थी, लेकिन मेरे बहुत दवाई लिया, बहुत टैबलेट लिया, एंटीबायोटिक लिया, फिर भी मेरा कंट्रोल नहीं हो गया। अभी यहाँ आके एक जो मैडम है यहाँ से हमने ट्रीटमेंट चालू कर दिया। अभी 2 महीने में मेरे को 75% के ऊपर मेरा को रिलीफ मिल रहा है और खांसी भी थोड़ा मेरा कंट्रोल में है। मैं तो बहुत कुछ कंपनी मैडम के इससे दवाई से बहुत कुछ मेरे को हेल्थ का भी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो रहा है। खांसी भी मैक्सिमम रुका है, अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी थोड़ा सा और 1 महीने तक मेरे को लगता है मेरा पूरा बीमारी खांसी का कंप्लीट हो सकता है, ऐसा मेरा एक उम्मीद है। इसीलिए मैं दवाई कंटिन्यू कर रहा हूँ। ओके सर, थैंक यू।